दिस इज़ उज्ज्वल फ्रॉम टीम टॉक। एज़ यू गाइज नो कि हमने बहुत टाइम से कोई अपनी यूट्यूब चैनल पे वीडियो नहीं अपलोड करी है। इट्स बीन ऑलमोस्ट 1 month सिंस वी लास्ट अपलोडेड अवर चॉप्टर राइड वीडियो, एंड उसके बाद कोई वीडियो नहीं अपलोड करी बिकॉज हमारी कोई राइड हुई नहीं है। उसके बाद अभी इट्स सो हॉट आउट है, सो कोई राइड्स नहीं प्लान हो पाई। एंड मोस्ट प्रॉब्ली नेक्स्ट मंथ वी आर गोइंग टू अवर लेह लद्दाख राइड, द ड्रीम डेस्टिनेशन ऑफ एवरीवन, राइड टू हेवन। 2 June वी आर लिविंग फॉर लेह लद्दाख। एंड सो वी हैव कम अप विद एन आइडिया कि हमने जो भी प्रिपरेशंस करी हैं लेह लद्दाख के लिए, लाइक व्हाटएवर वी हैव परचेज फॉर लेह लद्दाख, तो हम एक एक करके उन चीज़ों के लिए वीडियो बनाएंगे और विल जस्ट हैव अ फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस ऑफ ऑल दोज थिंग्स, ऑल दोज एक्सेसरीज बेसिकली व्हाट वी हैव परचेज, हम कैसे प्लानिंग कर रहे हैं। सो आज का जो वीडियो है दैट इज़ अबाउट दिस ब्लू आर्मर हेलमेट कूलर। आपने बहुत सुना होगा आजकल गर्मी बहुत है, एंड दिस हेलमेट कूलर इज़ बिकमिंग वन ऑफ द मोस्ट हाइप्ड प्रोडक्ट इन द हेलमेट एक्सेसरीज। तो मैंने भी एक ऑर्डर करा और मैंने सोचा कि क्यों ना इसका एक फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करा जाए कि हाउ डज़ इट वर्क, वेदर इट इज़ इफेक्टिव और नॉट। ये हेलमेट कूलर फ़िलहाल जो है मेरे को अमेज़न और ब्लू आर्मर की अपनी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल रहा है, एंड आई थिंक आई शुड स्टार्ट ओपनिंग इट। ओके, बहुत अच्छी करके दी है इन लोगों ने हमारे को, एंड डिलीवरी टाइम भी बहुत अच्छा था। इट अराइव्ड विद इन 1 day। So this is how the package looks. Blue armor, blue snap by blue armor. So let's unbox it. दो स्टिकर्स आए हैं हेलमेट के लिए। हियर इट इज़। मैंने जो अपना पैकेज ऑर्डर करा था वो था विद एक्स्ट्रा फिल्टर, तो दिस इज़ द एक्स्ट्रा फिल्टर। दीज आर एक्स्ट्रा वेलक्रो का यूज़ मैं आपको अभी थोड़ी देर बाद बताऊंगा, एंड दिस इज़ द प्रोडक्ट। सो कैन यू सी इट, राइट? दिस इज़ द प्रोडक्ट। मैंने जो इसका स्ट्रैप ऑर्डर करा था वो ग्रेफिटी स्ट्रैप था, सो दिस इज़ हाउ इट लुक्स। क्योंकि मेरे पास जो हेलमेट है दैट इज़ लाइक उस पर डिज़ाइंस बने हुए हैं, तो ये ग्रेफिटी उसके साथ मैच करेगा। तो आई ऑर्डर्ड अ ग्रेफिटी वन। दीज आर द वेंट्स जिनसे आपके हेलमेट के अंदर हवा जाएगी। ओके, एंड खोलते हैं। ये इसके ऊपर एक रबड़ फ्लैप लगा हुआ है, ये था रबड़ फ्लैप जो हमने उतार दिया है अभी। इफ़ यू कैन सी देयर इज़ अ छोटा सा होल इन दिस होल इज़ फॉर वाटर इनलेट। यहाँ से आप इसमें पानी डालेंगे, और ये इसका पावर ऑन ऑफ बटन है। अभी इसमें पावर ऑन की है उन्होंने कुछ चार्जिंग, तो मैं अब बंद कर देता हूँ। दिस इज़ अ माइक्रो USB चार्जिंग पॉइंट, जो नॉर्मल आपका फ़ोन का चार्जर होता है, आप उससे इसे चार्ज कर सकते हैं। दिस इज़ अ ग्रिल जिससे आपके मॉस्किटोज़ या लार्ज डस्ट पार्टिकल्स बचेंगे। बेसिकली इसका काम एक छोटा सा वो एयर प्योरीफायर का भी काम करता है। दिस इज़ द फैन इनसाइड इट, जिससे यू विल गेट द कूल लेयर। ओके, हियर यू गो। अगर मैं बटन ऑन कर देता हूँ तो ये चल रहा है, और अब ये बंद कर दिया। एंड ये रहा आपका फ़िल्टर। एक फ़िल्टर मैंने एक्स्ट्रा ऑर्डर किया है और एक इसमें पहले से लगा हुआ आया है। ओके गाइस, एंड मैं इसे वापस लगा देता हूँ। यहाँ पे एक बटन है जिस पे लिखा है ओपन एंड क्लोज। इस बटन के बारे में मैंने पढ़ा था। व्हाट इट डज, जब आप इसमें पानी डालते हैं तो पानी का जो स्टोरेज है, रिजर्वॉयर है, वो शायद नीचे है इसमें। आप जब उसे क्लोज कर देंगे तो वो पानी फिल्टर तक नहीं जाएगा, एंड आपका पानी वहीं पे स्टोर रहेगा। सो व्हेन यू आर नॉट यूजिंग इट, ठीक है, व्हेन यू आर नॉट यूजिंग इट, व्हेन यू आर नॉट ड्राइविंग इट योर व्हीकल एंड वेयरिंग इट, तो आप उसे क्लोज करके रखेंगे सो दैट आपका पानी ना निकले। ठीक है, और जब आप ड्राइव कर रहे हैं तो आप यहाँ से पानी फिल करके उसे ओपन कर देंगे सो दैट योर पानी वाटर फ्लोज टू द फिल्टर एंड वहाँ से कूलिंग होगी, राइट।
तो अब मैं इसे पैक कर देता हूँ एंड लेट्स पुट इट ऑन अवर हेलमेट एंड देखते हैं उसके बाद राइड करके कि हाउ डज इट वर्क एंड कैसा प्रोडक्ट है. ओके गाइज, सी यू. सो गाइज, आई एम बैक. दिस इज़ माई स्टड स्कॉर्पियन हेलमेट, अ फुल फेस, रेगुलर फुल फेस हेलमेट. मैंने इसमें अपना ब्लू आर्मर ब्लू स्नैप फिट करा है एंड फिट करने के बाद आप देख सकते हैं हेलमेट की थोड़ी सी हाइट लेंथ भी बढ़ गई है एंड इट लुक्स प्रिटी कूल. थोड़ा सा साइंस फिक्शन मूवी की तरह कुछ लग रहा है कि जैसे आपने एयर मास्क या गैस मास्क टाइप कुछ पहना हुआ हो. ओके एंड मैंने इसमें पानी भी भर दिया है. यू कैन सी दैट कि स्ट्रैप जो यहाँ पे ग्रेफिटी स्ट्रैप जो मैंने आपको बताया था, दिस इज़ द स्ट्रैप. अच्छा लग रहा है, इस पर कूल लग रहा है. एंड वेलक्रो जो इसमें दिया हुआ था वो उसका पर्पज़ क्या है, सी यू कैन सी कि यहाँ पे मैंने वेलक्रो से अपने स्ट्रैप को अटैच किया है. सिंस इसमें पानी भरा जाता है एंड पानी भरने की वजह से द कूलर गेट्स अ बिट हैवियर, तो कई बार आपके झटके लगते हैं, कुछ होता है. एंड सपोज आपके हेलमेट का अगर ये वाला एरिया पतला है तो ये नीचे स्लिप करेगा. सो इसलिए इन्होंने वेलक्रो दिया सो दैट आप वेलक्रो के हिसाब से, वेलक्रो पे इन्होंने 3M की टेप भी दी हुई है जिससे आप इस पर चिपका सकते हैं और फिर उसको चिपकाने के बाद वेलक्रो आप अपने स्ट्रैप का वेलक्रो इस पर अटैच कर सकते हैं. तो ये मैंने इसमें कर दिया है. मैंने इसमें पानी भी भर दिया है. सो लेट्स हिट द रोड. एक बार एक छोटी सी राइड मार के देखते हैं हाउ डज इट वर्क एंड देन विल कम बैक वंस अगेन एंड सी कि कैसी परफॉर्मेंस रहती है, वेदर it is effective in Delhi's hot weather or not. So let's go out and check this. तो गाइस, मैं एक छोटी सी सिटी राइड पे होके आया हूँ अभी. तो आई यूज़ दिस प्रोडक्ट और ऑल इन ऑल दिस प्रोडक्ट इज़ अ गुड थिंग. पहले अभी तक ऐसी कोई चीज़ मार्केट में नहीं थी. वी वर जस्ट यूजिंग अवर रेगुलर हेलमेट्स इतनी गर्मी में, जिसमें वेंट्स होते थे, कूलिंग वेंट्स होते थे, बट ऐसे इफेक्टिव कूलिंग नहीं होती थी. सो व्हाट आई फाउंड डिफरेंट इन दिस प्रोडक्ट इज़ बेसिकली इट गिव्स यू अ रिफ्रेशिंग एयर एट योर फेस. बेसिकली मेरी थोड़ी सी बियर्ड है तो ज़्यादा उतना फील नहीं हुआ, बट स्टिल इट गिव्स यू रिफ्रेशिंग एयर. थोड़ा सा टेम्परेचर में ज़रूर फ़र्क है. बाहर जैसे अगर मैं इस टाइम पे टेम्परेचर देखा तो समथिंग नियर अबाउट 40-41 था. तो हेलमेट के अंदर आई वाज लाइक फीलिंग कि हाँ भैया 6-7 डिग्री टेम्परेचर फ़र्क था. जो रेगुलर जब मैं जाता था बाहर राइड पे, अगर धूप में निकलते थे तो पसीना पसीना हो जाता था. यू डोंट फील लाइक ओपनिंग योर दिस वाइज़र. इसमें वाइज़र खोलने की ज़रूरत नहीं है, आपके मुंह के अंदर ही हवा आ रही है एंड यू फील अ बिट रिफ्रेश. सो ऑल इन ऑल इट्स अ गुड प्रोडक्ट. इतनी गर्मी में इफ़ यू आर गेटिंग समथिंग विच कीप्स योर हेड कूल, विच गिव्स यू रिफ्रेशिंग एयर एट योर फेस, इट्स अ नाइस प्रोडक्ट फॉर एवरीवन, फॉर एवरी बाइकर. मोर ओवर दिल्ली के पॉल्यूशन लेवल्स यू हैव सीन, इनफैक्ट एवरीवेयर देयर इज सो मच पॉल्यूशन. कहीं भी आप ट्रैफिक लाइट पे खड़े हो जाते हैं, कुछ होता है, बहुत पॉल्यूशन होता है. सो दिस हेल्प्स मोस्ट व्हेन एट ट्रैफिक लाइट्स और व्हेन यू स्टक एट जैम, बिकॉज इसमें जो फ़ैन है वो आपको रेगुलर अंदर हवा दे रहा है एंड यू फील गुड. So all in all it's a good product and a thumbs up from my side. So if you guys like the video, please do press the like button, comment, share and also do subscribe to the channel Torque Ride Beyond Infinity. Thank you guys, we'll be back soon. Next ride we are going to Leh Ladakh. 2nd June we are starting the ride from Delhi. So wish us best of luck and thanks for joining us guys.